इस टूल का यूज़ करके तुम किसी भी साउंड इफेक्ट को जनरेट कर सकते हो। रेनिंग हेवीली, वाटर ट्रिकलिंग फॉलोड बाय बर्ड चिर्पिंग, बेबीज लाफिंग आउट लाउड। गो टू दिस वेबसाइट। लॉगिन करने की ज़रूरत नहीं। कैपेबिलिटीज़ में साउंड इफेक्ट्स पर क्लिक करो, टेक्स्ट टाइप करो या ट्राई एन एग्जाम्पल पर क्लिक करो। जनरेट, बूम। अमेजिंग राइट। इस टूल में और भी टूल्स हैं जैसे AI वॉइस क्लोनिंग, वॉइस जनरेट कर सकते हो, एग्जिस्टिंग वॉइस रिस्टाइल कर सकते हो, ऑडियो में से नॉइस रिमूव कर सकते हो एंड लॉट मोर। ये टूल स्पेशली क्रिएटर्स और वीडियो एडिटर्स के लिए बहुत यूजफुल है। इस वेबसाइट का लिंक कमेंट्स में दिया है। डिटेल ट्यूटोरियल मेरे यूट्यूब चैनल पर चेक कर सकते हो, लिंक इन बायो। और ऐसे ही AI टूल्स के लिए मेरे पेज को फॉलो करें।